तो दोस्तों आज हम लोग पहुंच जाते हैं समस्तीपुर अपने केशव भैया के यहाँ। इनके एसी में E6 का एरर आ रहा था। E6 का एरर जनरली कम्युनिकेशन फॉल्ट और पीसीबी फॉल्ट के कारण आता है। तो जैसे ही हम लोग एसी को खोल करके देखते हैं तो इसमें से कुछ ऐसा निकला कि हम लोग दंग रह गए देख करके। देखिए चूहा किस प्रकार एकदम गर्दा उड़ाए हुए है। लेकिन अच्छी बात तो ये है कि चूहा कोई पार्ट को नुकसान नहीं पहुंचाया, बस पार्टी किया और निकल गया। फिर एसी के सारे पार्ट को खोल करके अलग अलग रख दिए हैं। अंदर कुछ ऐसा फॉल्ट ना मिलने पे हम लोग पहुंच जाते हैं आउटडोर के पास और जैसे ही आउटडोर को चेक करते हैं पता चलता है इसका पीसीबी ही खराब हो गया। तो एसी का कंडीशन देखते हुए भैया को सबसे बेस्ट ऑप्शन एएमसी का सजेशन दे दिया।